हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द नेक्स्ट वीडियो ऑफ चाइल्ड एंड सेल्फ केयर। आज मैं एक इजी सा सोल्यूशन लेके आई हूँ फॉर योर किड्स एंड योर फैमिली ऑल्सो, जिससे उनकी इम्यूनिटी भी बूस्ट होगी एंड एट द सेम टाइम इफ़ ही और शी इज सफरिंग फ्रॉम कोल्ड उसमें भी बहुत ज़्यादा रिलीफ मिल जाएगा। वी नीड 11 tulsi leaves, a small piece of raw turmeric and ginger. If raw turmeric is not available, you can take turmeric powder also, and half teaspoon of ajwain, that is carom seed. सबसे पहले मैं जिंजर एंड टर्मरिक को बहुत अच्छे से ग्रेट कर लूँगी। चलो अब अपने किचन में ऑल टाइम अवेलेबल रहने वाली हल्दी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। हल्दी इज कंसिडर्ड एज एक्सीलेंट ब्लड प्यूरिफायर, liver detoxifier and cleanser in Ayurvedic tradition. It lowers the risk of bone loss and osteoporosis. It is an excellent tonic to improve your immunity against lots of diseases. अब थोड़ा सा बात करते हैं जिंजर के बारे में। जो अदरक वाला दूध होता है ना, विच इज़ वेरी वेरी इफेक्टिव इन कोल्ड, एंड जब उसको बेड टाइम पे हम सोने के पहले लेते हैं ना, तो उसका असर जस्ट डबल हो जाता है। And yes, it is very good for fuzzy eater. Kids who repeatedly say that they are not hungry, हमें भूख नहीं लग रही, उनकी एपेटाइट को ये बहुत अच्छे से इंक्रीज कर देता है। Now boil 1 cup of water. Add tulsi, ginger, turmeric and carom seed in that water. इसको आराम से अच्छे से बॉईल होने दो जब तक ये वाटर 1/4 नहीं रह जाता है। बीच बीच में हमें इसे स्टिर करना है, जिससे जो ऊपर साइड में कैरम सीड वगैरह जमा हो जाती हैं, वो अच्छे से इसमें मिक्स होती रहे। सी द रीज़न ऑफ एडिंग अजवाइन इन द मिल्क इज़ दैट कि जब बड़े लोगों को कफ होता है तो उन्हें पता होता है कि हाउ टू टेक द कफ आउट थ्रू माउथ, राइट। बट बच्चों को नहीं पता होता, बहुत परेशान होते रहते हैं। मतलब 3 साल के बच्चों तक को एटलीस्ट नहीं पता होता है कि उनको कफ बाहर कैसे निकालना है। तो उनके लिए बेस्ट मिल्क है या काढ़ा आप दो जो भी, उसमें अजवाइन ज़रूर ऐड करना, जिससे क्या होगा ना, व्हेन किड्स पासिस स्टूल तो उसके थ्रू जो भी कफ होगा वो बाहर निकल जाएगा। द कॉम्बिनेशन ऑफ हॉट मिल्क विथ तुलसी कम्स विथ एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी दैट कैन क्योर कंडीशन सच एज सोर थ्रोट, कॉमन कोल्ड एंड ड्राई कफ when consumed regularly. Tulsi milk makes your immunity system more stronger. And yes, it improves heart health, cure flu, reduces stress and headache also. If you want, you can add sweetener like jaggery, palm candy or even sugar. But yes, jaggery work well in cold and cough, so I am adding jaggery. Give it to your kids when he is about to sleep. This kadha works well when our body is not exposed much to cold air. जब बच्चों को कोल्ड हो ना, उस टाइम पे मैं प्रेफर करूँगी कि दिन में इसे आप 2 बार दो। लाइक जब दिन में बच्चा एक बार सोता है तब, एंड जब रात में वो सोने वाला होता है उससे पहले, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा वर्क करेगा। बट जब बच्चे को कोल्ड नहीं है, अपन को ऐसे ही देना है, तो आप एक बार पूरी फैमिली के लिए एज अ हर्बल मिल्क इसे बना सकते हो रोज़ आराम से। एंड येस, इफ़ यू डोंट वांट टू ऐड मिल्क टू इट, आप इसको ऐसे भी एज अ काढ़ा अपने बच्चों को या फैमिली मेम्बर को जिसे भी कोल्ड हुआ है आराम से सर्व कर सकते हो। Now strain this kadha in hot milk. You can see the color of this milk. Yes, it is ready to serve. तो है ना बहुत काम की चीज़। तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay tuned and connected.